हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे, खैरियत से होंगे। तो आज सुबह मुझे रिसीव हुआ एक बड़ा सा पार्सल जो कि अमेज़ॉन की तरफ से आया था। मतलब अमेज़ॉन की तरफ से नहीं, मैंने ऑनलाइन ऑर्डर किया था। फिर मुझे याद आया, अरे मैंने तो अपने बेटे का स्कूटर ऑर्डर किया था, तो मुझे रिसीव हो गया। इसका वेट मैं बहुत दिन से कर रही थी, क्योंकि मैंने सोचा ताहा के लिए कि स्कूटर ऑर्डर करती हूँ, जिससे वो थोड़ा सा इंटरटेन हो जाए और मुझे भी थोड़ा सा टाइम दे दे। फिर मैंने इसको ओपन करवाने के लिए अपने हस्बैंड को बुलाया और उन्होंने इसको ओपन किया। फिर इसके पार्ट्स अलग अलग थे, उन्होंने इसको असेंबल किए। उसके बाद जब मैंने स्कूटर देखा तो मुझे लगा यार इस पर ताहा गिर जाएगा, लेकिन मैंने कहा चलो देखते हैं ट्राई करके, अगर ये अच्छा लगता है तो मैं रखूँगी, अदरवाइज़ मैं इसको रिटर्न कर दूँगी। तो फिर यहाँ इन्होंने असेंबल कर दिया और ये इसका पूरा रिव्यू है।